सर्दियों में अदरक का पानी पीना एक बेहतरीन उपाय है। अदरक का स्वाद तीखा और कड़वा होता है, इसलिए इसे सही तरीके से लेना जरूरी है। अगर आपको पाचन की समस्या है तो अदरक को पानी में उबालें, उसमें थोड़ा सेंधा नमक और नींबू की कुछ बूंदें डालें। इसे खाने से 1 घंटे पहले पिएं और देखिए कैसे आपका पाचन दुरुस्त होता है। सर्दी खांसी में अदरक का पानी बेहद फायदेमंद है। गुनगुने अदरक के पानी में शहद मिलाकर पीने से खांसी में राहत मिलती है, या फिर अदरक, काली मिर्च और तुलसी का काढ़ा बनाकर पिएं। ये न केवल सर्दी खांसी में मदद करता है बल्कि बुखार में भी आराम देता है। अदरक का पानी सर्दियों में आपकी इम्यूनिटी को मजबूत बनाने का एक आसान और स्वादिष्ट तरीका है।